Aloocha on flowering। ये है जी थाई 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 मलबरी। लुक एट दैट, ओह माय गॉड। चिकनी जी कितना कितना फ्रूट लगा हुआ है ये माशाल्लाह जी, पूरी भरी हुई है। वाह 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 वाह। थाई मलबरी। This one is Aloocha। और ये है जी पलमाता। ये इसको बहुत सारी अंजीरें लगी हुई हैं। थाई मलबरी। और ये लगे हुए हैं जी वो बेर, लंबे वाले बेर है। स्टार फ्रूट। ये हैं जी बेर, लंबे वाले बेर। चुके हैं लगे, ये लंबे वाले हैं बेर, थोड़े लंबे होते हैं। ये शहतूत लगे हैं, ये देसी शहतूत हैं। ये छोटे छोटे गोल होते हैं, काफ़ी मीठे होते हैं लेकिन